मम्मी जी, हींग और साइकिल तो कर ली, गैस ठीक भी हो गई थी, पर दूध पीते ही फिर रोने लगा। क्या मेरा दूध पचता नहीं है? दूध पच रहा है, पर तेरे पिलाने का तरीका गलत है। तू दूध पिलाते ही इसको सीधा लिटा देती है। यही है 90% नई मम्मी की गलती। पेट में दूध और हवा दोनों चले जाते हैं और फ्लैट लिटाने से हवा फांसती है। देखा, हवा बाहर, कॉलिक दर्द गायब। डाकार दिलाना सबसे बड़ी दवाई है छोटे बच्चों की। दूध पिलाने के बाद इसे अपने कंधे पे अपराइट रख और हल्के हाथ से पीठ थपथपा। जब तक डकार ना आए मत लिटा। कॉलिक और डाइजेशन की कुछ ऐसी टिप्स हमारी गाइड में हैं। जिनको ये PDF चाहिए, ये रील को मुझे DM में शेयर करो। मम्मियों, सच बताना, आप अपने बेबी को डकार दिलाने के लिए कितनी देर तक कंधे पे रखती हैं? कमेंट करके बताओ।